गुड मॉर्निंग टू ऑल स्टूडेंट. वंस अगेन वी आर कमिंग टू डिस्कस द वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर ऑफ क्लास 12 बिजनेस स्टडीज, दैट इज एन प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट. सो आफ्टर कंप्लीटिंग द फर्स्ट चैप्टर, दैट इज अ नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट, वी विल मूव टू द सेकेंड चैप्टर ऑफ द बिजनेस स्टडीज, दैट इज एन प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट. एंड इन दिस चैप्टर फर्स्टली वी डिस्कस्ड what is management principle and what are the difference between the management principle and the pure principle. After that we discuss the principle of management and its importance. So now we will move to the very important part of this chapter, that is in principle of management developed by the Fuel, and thereafter we will discuss the management principle, scientific principle of management developed by the F.W. Taylor, and the scientific techniques developed by the F.W. Taylor. So without creating any delay, let's we start the first topic, first important topic of this chapter, that is in Fuel's principle of management. If we are talking about the background and history of Henry Fuel, because he is also known as the father of modern theory of general and industrial management, and in simply word, the father of management is Henry Fuel, because he gave a very simple and very behavioral management principle in the field of the management. So the first thing is, Henry Fuel was born in 1841 in France. He graduated as a mining engineer in 1860 from the National School of Mining. After his graduation, he joined a French coal mining company as an engineer. After a couple of years, he was promoted as a manager. He was appointed as the managing director of his company in 1866. So you can see that in the sixth year, he appointed as a mining engineer and becomes the managing director of this company in 6 years. At that time the company suffered heavy loss as was nearly bankrupt. Aur jis company mein ye work karte the, jiske managing director the, wo company kafi musibat se jooj rahi thi aur wo bankrupt ho chuki thi, kafi losses ho gaye the. And Henry Fuel succeeded in converting his company from near bankruptcy to a strong financial position. यानी Henry Fuel ने अपनी कंपनी को bankruptcy से निकाल कर एक strong financial position वाली कंपनी बनाया. And record of profit and dividend over a long period. और ये कंपनी ने record profit earn किया, अपने shareholders को dividend distribute किया. That's why this is a behavioral knowledge of the Henry Fuel, how we deal with our company. And if we are talking about the contribution of the Fuel, so Henry Fuel is said to be the father of modern theory and general and industrial management, because he developed 14 principles of management. He developed 14 principles of management in a, क्यों कहा जाता है मॉडर्न थ्योरी ऑफ फादर ऑफ मॉडर्न थ्योरी ऑफ जनरल इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट, बिकॉज इन्होंने 14 प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट, जो बेसिक प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट इन्होंने डेवलप किया, विच आर यूनिवर्सल एप्लीकेबल अंटिल नाउ इरिस्पेक्टिव ऑफ नेचर एंड साइज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. ऑर्गेनाइजेशन का नेचर कैसा भी हो, साइज कैसा भी हो, ये जो कंट्रीब्यूशन है फ्यूल का, ये ऐसा कंट्रीब्यूशन है जिसके लिए कोई भी, अगर हम कह सकें, जिसके लिए अगर हम कोई शब्द कहें या कोई बात कहें कि अरे ये प्रिंसिपल ये नहीं अप्लाई होगा. यूनिवर्सल एप्लीकेबल प्रिंसिपल इनका, जो 14 प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट जो हम आगे पढ़ेंगे. और इस प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट का नेचर से, ऑर्गेनाइजेशन के साइज से कोई लेना देना नहीं है.
He categorized management as a separate function and justified to be an essential factor of production. इन्होंने मैनेजमेंट को एक सेपरेट फंक्शन के रूप में कैटेगराइज किया और बताया कि इस टू बी एन इसेंशियल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन. और मैनेजमेंट जो है वो एक इसेंशियल फैक्टर है किस चीज़ के लिए? प्रोडक्शन के लिए. मैनेजमेंट साइंस एज डेवलप्ड बाय फ्यूल इज जनरल इन नेचर. इट इज़ एप्लीकेबल इन ऑल सिचुएशन एंड ऑल ऑर्गेनाइजेशन. मैनेजमेंट जो साइंस है वो फ्यूल ने एक जनरल वे में डेवलप किया है और ये हर सिचुएशन में हर ऑर्गेनाइजेशन के लिए एप्लीकेबल. और ये जो नेक्स्ट पॉइंट है इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ही डिवाइडेड द जनरल एंड इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट टू सिक्स ग्रुप्स. इन्होंने जनरल और इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट को सिक्स ग्रुप्स में बांटा है. टेक्निकल एक्टिविटीज़, कॉमर्शियल एक्टिविटीज़, फाइनेंशियल एक्टिविटीज़, सिक्योरिटी एंड एक्टिविटीज़, अकाउंटिंग एक्टिविटीज़, मैनेजरियल एक्टिविटीज़. यानी विद हेनरी फ्यूल डिवाइड्स द जनरल एंड इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट इनटू द सिक्स ग्रुप्स: टेक्निकल, कॉमर्शियल, फाइनेंशियल एंड सिक्योरिटी, अकाउंटिंग एंड मैनेजरियल. इन द टेक्निकल एक्टिविटी वी आर टॉकिंग अबाउट द प्रोडक्शन, मैन्युफैक्चरर एंड अडॉप्शन. In the commercial activity, we are talking about the buying, selling and exchange. In the financial activities, we are talking about the financial planning, capital management. In the security activities, we are talking about the protection of property and persons. In accounting activity, we are talking about the recording of transactions, compiling statistics and controlling. And in the managerial activities, planning, organizing, commanding and coordinating. So you can see that with the help of all these six groups, we can easily manage the industry. Technical चीज़ों पर भी बात करते हैं, commercial चीज़ों पर भी बात करते हैं, financial चीज़ों पर बात करते हैं, security के बात है, accounting point of view पर बात करते हैं, managerial point of view पर बात करते हैं. And ये तो आपका एक जनरल पॉइंट ऑफ व्यू है. यू कैन सी दैट ये कॉन्ट्रीब्यूशन है. दैट्स वाई वी कॉल्ड हेनरी फ्यूल एज अ मॉडर्न फादर ऑफ मॉडर्न थ्योरी ऑफ जनरल एंड इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट. ओके, एंड नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट द 14 प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट विच इज इन योर कोर्स. आपके कोर्स में ये 14 प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट अप्लाई है, आता है. सो इसको आपको पढ़ना है. अगर हम पहले 14 प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट का वन बाय वन इंट्रोडक्शन से पहले उनके नाम्स बात किया जाए तो दे आर बेसिकली 14 प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट. और उसके लिए एक शॉर्ट फ्रेज इज डेवलप्ड. शॉर्ट फ्रेज इज डैड यू सी डैड यू सी यू एस एस आर. ओके, डैड सेज यू सी यू एस एस आर. ओके, एंड डैट सेज यू सी यू एस एस आर. सन रिप्लाइड ओ आई सी. ये जो आपके पूरा मैंने आपको दिख रहा होगा, डैट सेज यू सी यू एस एस आर. ओ सन रिप्लाइड ओ आई सी. सो द डी ए D, okay, D A D. It will be a first D, D A D. Okay, 3, U C 5, U S S R 9, O I C 9 will be a नाइन, ओ आई सी 10, 11, 12, 13, 14. सो ये जो पूरा डैट सेज यू सी यू एस एस आर ओ आई सी है, दिस विल बी अ शॉर्ट ट्रिक बाई विच वी लर्न ऑल द 14 प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट. इन दिस डी द फर्स्ट डी दैट इज एन डी डिवीजन ऑफ वर्क. ए
authority and responsibility. Next D is discipline. Use unity of command. C, centralization and decentralization. Next use unity of direction. S for scale chain, and remaining S, the second S will be a stability of tenure. R for remuneration, O for principle of order, I for initiative, S for subordination of general interest to the individual interest, E for principle of equity, and the last E will be a spread the corpse. So you can see that all the 14 principle you can easily learn by this phrase, that is, Dad says UCUSSR, and son replied OIC. Okay. So the first principle which are developed by the Henry Fayol, that is in division of work. So what is division of work? According to this principle, that is in division of work, the whole work must be divided and subdivided into small tasks and allotted to various persons according to their experience in a particular area. Subdivision of work not only makes the work simpler but also helps the individual in acquiring speed and accuracy in his performance. In short and simple, we can say that the division of work is a principle of management jisme hum sare chote chote sare work ko jo hai chote chote small tasks mein divide karte hain aur isko allot karte hain among the various person, कई सारे persons के बीच में allot करते हैं उनके experience के according. Okay, सब division of work, यानी जब हम काम को छोटे छोटे part में divide करते हैं उससे काम simpler होने के साथ साथ उस काम को complete करने की जो speed है और accuracy है वो बढ़ जाती है. According to Henry Fayol, under division of work, the worker always on the same post, the manager always concerned with the same matters, acquire an ability, sureness and accuracy which increases their output. If you are talking about the positive effect and adverse effect of violation, so these are the positive effect of the division of work. Yani agar hum division of work principle ko follow karte hain, so we find the first positive thing is leads to specialization, improve efficiency of operations, results in increase in output, reduces workload. And what are the adverse effect of violation? Yani agar hum principle of management ko follow nahi karte to uska adverse effect kya hota hai? There will be no benefit of specialization, hame specialization ka benefit nahi mil pata. Jobs will become complex and difficult. जो jobs हैं वो complex and difficult हो जाती हैं. Chances of duplication of work. जो duplication of work है, जो work का duplication है, मतलब एक काम को कई लोग मिलके कर रहे हैं. X काम को A भी कर रहा है, B भी कर रहा है. क्योंकि हमने उस काम को divide नहीं किया. तो काम का duplication होने के chances बढ़ जाते हैं. The second principle of management is authority and responsibility. Before discussing the principle of authority and responsibility, it is very clear, say, what is authority and what is a responsibility. In short way, we can say that is an authority is an institutional order to take decision. Yani authority ka matlab hota hai ki wo power jo hame kisi institution ne di hai ताकि हम अपने डिसीजन ले सकें. तो इन शॉर्ट वे वी कैन से दैट अथॉरिटी इज एन इंस्टीट्यूशनल ऑर्डर टू टेक डिसीजन, वेयर इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी इज अ ऑब्लिगेशन टू कंप्लीट द वर्क ऑन टाइम. यानी टाइम पे काम, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है
उसे हम लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं। मतलब सिंपली वे अथॉरिटी मतलब इंस्टीट्यूशनल ऑर्डर टू टेक डिसीजन, रिस्पॉन्सिबिलिटी मीनिंग दैट इज ऑब्लिगेशन टू कंप्लीट द वर्क ऑन टाइम। सो वॉट इज प्रिंसिपल ऑफ अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी? अकॉर्डिंग टू द प्रिंसिपल ऑफ अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, अथॉरिटी वॉज डिफाइंड बाई फ्यूल एज अ राइट टू गिव ऑर्डर एंड द पावर टू एक्सटेक्ट ओबीडियंस। रिस्पॉन्सिबिलिटी इन्वॉल्व्स बींग अकाउंटेबल एंड इज देयरफॉर लिंक्ड टू अथॉरिटी। ग्रैंटिंग अथॉरिटी विदाउट रिस्पॉन्सिबिलिटी लीड्स टू इररिस्पॉन्सिबल बिहेवियर, वेयर इज रिस्पॉन्सिबिलिटी विदाउट अथॉरिटी मेक्स अ पर्सन इनइफेक्टिव। सो देयर मस्ट बी अ बैलेंस बिटवीन द टू। इट मीन्स दे मस्ट गो ऑन हैंड इन हैंड फॉर बेस्ट रिजल्ट। सफिशियंट अथॉरिटी शुड बी डेलीगेटेड टू अ सबॉर्डिनेट टू इनेबल हिम टू डिस्चार्ज हिज ड्यूटी। इफ अथॉरिटी इज लेस, द सबॉर्डिनेट विल नॉट एबल टू परफॉर्म हिज ड्यूटी वेल। इफ ही इज गिवन एक्सेसिव अथॉरिटी, ही मे यूज हिज अथॉरिटी। प्रिंसिपल ऑफ अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी का कहना ये है कि अगर हम प्रॉपरली प्रिंस लोगों को, किसी भी पर्सन को, उनके काम पूरा करने के लिए जो भी उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है उसके लिए अगर उसको हम प्रॉपर अथॉरिटी देंगे तो वो काम कंप्लीट कर पाएगा। अगर हम उसे ज़्यादा अथॉरिटी दे देंगे तो वो काम अच्छे ढंग से नहीं करेगा, कम देंगे तो भी वो काम नहीं करेगा, क्योंकि ओवर अथॉरिटी देने से उसके अंदर ईगो आ सकता है और कम अथॉरिटी देने से वो अपने काम को कंप्लीट नहीं कर पाएगा। तो उसे ज़्यादा अथॉरिटी भी नहीं देनी, कम नहीं। सो देयर शुड बी अ बैलेंस बिटवीन द अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। ओके, इसके पॉजिटिव इफेक्ट क्या हैं? प्रिवेंट मिसयूज ऑफ अथॉरिटी। अगर हम ज़्यादा लोगों को अथॉरिटी नहीं देंगे तो उसका मिसयूज नहीं करेंगे। फैसिलिटेट कंप्लीशन ऑफ वर्क ऑन टाइम, टाइम पे वर्क कंप्लीट होगा। और हेल्प इन अचीविंग द टारगेट, टारगेट भी अचीव होगा टाइम पे। एडवर्स इफेक्ट क्या है? अथॉरिटी माइट बी मिसयूज्ड। लोग अथॉरिटी को क्या कर सकते हैं? मिसयूज कर सकते हैं। डिले इन कंप्लीशन ऑफ वर्क ड्यू टू द लेस अथॉरिटी, क्योंकि लोगों के पास अगर प्रॉपर, अगर ज़्यादा अथॉरिटी तो लोग उसको मिसयूज करेंगे, कम अथॉरिटी होगी तो काम कम टाइम पे कंप्लीट नहीं होगा। डिक्लाइन इन द कॉन्फिडेंस ऑफ द एम्प्लॉयज, एम्प्लॉयज़ का कॉन्फिडेंस भी कम होगा। थर्ड इज प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन। सो वॉट इज प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन? अकॉर्डिंग टू हेनरी फ्यूल, डिसिप्लिन मीन्स सिंसियरिटी, ऑबिडेंस, रिस्पेक्ट्स ऑफ अथॉरिटी, ऑब्जर्वेंस ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशन ऑफ द इंटरप्राइज। डिसिप्लिन रिक्वायर्ड गुड सुपीरियर एट ऑल लेवल, क्लियर एंड फेयर एग्रीमेंट रिगार्डिंग द रूल्स एंड जुडिशियस एप्लीकेशन ऑफ पेनल्टीज। डिसिप्लिन इज मस्ट फॉर ऑल द इंटरप्राइजेस एंड फॉर ऑल द लेवल्स। ए मैनेजर कैन प्रेजेंट अ गुड एग्जाम्पल टू हिज सबॉर्डिनेट बाई डिसिप्लिनिंग हिमसेल्फ। सो वॉट अकॉर्डिंग टू हेनरी फ्यूल, डिसिप्लिन का मतलब क्या होता है? सिंसियरिटी, ऑबिडेंस। किसके रिस्पेक्ट में? इन रिस्पेक्ट ऑफ द अथॉरिटी। अगर हमें कोई अथॉरिटी मिली है तो उस अथॉरिटी को हमें सिंसेरिटी के साथ हमें क्या करना चाहिए? यूज़ करना चाहिए और इंटरप्राइजेस के रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करना चाहिए। डिसिप्लिन रिक्वायर गुड सुपरवाइजर एट ऑल लेवल। डिसिप्लिन ये रिक्वायर करता है, ये चाहता है कि उसे गुड सुपरवाइजर हो हर लेवल पे। क्लियर एंड फेयर एग्रीमेंट रिगार्डिंग द रूल्स एंड जुडिशियस एप्लीकेशन ऑफ पेनाल्टीज। डिसिप्लिन इज मस्ट फॉर ऑल द इंटरप्राइजेस, ये हर ऑर्गेनाइजेशन के लिए ज़रूरी है। अगर सिंपल सी बात करें, इट इज़ रिलेटेड टू द कमिटमेंट। डिसिप्लिन को अगर आप डिटेल में डिस्कस करेंगे तो डिसिप्लिन सिर्फ एम्प्लॉय के पॉइंट ऑफ व्यू से होना ज़रूरी नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन के भी पॉइंट ऑफ व्यू से डिसिप्लिन होना ज़रूरी है। क्योंकि हम कहें कि सिर्फ हम ही डिसिप्लिन रहें एक एम्प्लॉय, तो एम्प्लॉई का डिसिप्लिन का मतलब है कि उसे ऑर्गेनाइजेशन के रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करना चाहिए। नंबर टू, प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन ये कहता है कि ऑर्गेनाइजेशन के रूल्स एंड रेगुलेशन के साथ साथ उसे अपने अथॉरिटी को क्या देना चाहिए? वैल्यू देना चाहिए। उसके साथ साथ ये ज़्यादा ज़रूरी है हर ऑर्गेनाइजेशन के लिए कि व्हेन वी फॉलो द प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन
It is very important. It is also followed and must be exercised by the organization. यानी ऑर्गेनाइजेशन ने अगर कोई कमिटमेंट दिया है, कोई बात कही है, तो ऑर्गेनाइजेशन को भी उस बात को रखना चाहिए. अगर उसके पॉजिटिव इफेक्ट की बात करें तो विद द हेल्प ऑफ द प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन, द सिस्टमैटिक एंड स्मूथ वर्किंग इन द ऑर्गेनाइजेशन, इंक्रीज इन द एफिशिएंसी ऑफ द एम्प्लॉय, बेटर लेबर मैनेजमेंट रिलेशनशिप. एंड एडवर्स इफेक्ट ऑफ वॉयलेशन इज स्टेट ऑफ कन्फ्यूजन चॉइस प्रिवेल्स इन द ऑर्गेनाइजेशन, अंडर यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, डिले इन वर्क ड्यू टू द एब्सेंस ऑफ द रूल्स एंड रेगुलेशन. पॉजिटिव इफेक्ट है स्मूथ ऑर्गेनाइजेशन, काम लगातार चलता रहेगा, रुकेगा नहीं. इफिशेंसी बढ़ेगी एम्प्लॉयज़ की, और लेबर मैनेजमेंट, लेबर का मैनेजमेंट के साथ एक अच्छा रिलेशन क्रिएट होगा. और अगर हम वॉयलेट करेंगे तो इससे लोगों में कन्फ्यूज़न चॉस, मतलब लड़ाइयाँ बढ़ेंगी, कॉन्फ्लिक्ट बढ़ेंगे, रिसोर्स का अंडर यूटिलाइजेशन होगा, एंड वर्क भी टाइम पे कंप्लीट नहीं होगा क्योंकि कोई भी प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं है. सो दिस इज अ प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन. नेक्स्ट विल बी यूनिटी ऑफ कमांड. सो द फोर्थ प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट इज यूनिटी ऑफ कमांड. सो व्हाट इज यूनिटी ऑफ कमांड? अकॉर्डिंग टू दिस प्रिंसिपल, a subordinate should receive order from one superior only and be accountable to that superior from whom he receives order. If a subordinate gets order from more than one superior, he will get confused and will not be able to judge whose order are to be executed first. Dual subordination creates confusion in the subordinate and conflict between the superior. So in order to avoid confusion, conflicts, disharmony, the employee should receive order from one boss only. Field observed that if this principle is violated, authority will be undermined. Discipline will be jeopardy, order will be disturbed, and stability will be threatened. यानी कि यूनिटी ऑफ कमांड एक ऐसा प्रिंसिपल है जिसमें ये क्लियरली कहा गया है कि एक सुपीरियर को, एक सबॉर्डिनेट को ऑर्डर जो मिलना चाहिए वो सिर्फ एक सुपीरियर से मिलना चाहिए, और वो एक सबॉर्डिनेट किसी एक ही सुपीरियर के लिए क्या होना चाहिए, अकाउंटेबल भी होना चाहिए. अगर कोई सुपीरियर एक से ज़्यादा सबॉर्डिनेट से ऑर्डर रिसीव करता है, कोई सबॉर्डिनेट किसी एक से ज़्यादा सुपीरियर से वो ऑर्डर रिसीव करता है, तो सिचुएशन में वो कंफ्यूज हो जाएगा और उसे ये नहीं कंफर्म हो पाएगा कि उसे किससे ऑर्डर लेना चाहिए, किसको वो किसके लिए वो अकाउंटेबल है, किसके काम को वो पहले करे, किसके काम को बाद में करे. सो इट विल क्रिएट अ लॉट्स ऑफ द कन्फ्यूजन एंड ही विल गेट डिस्टर्ब्ड. So what are the positive effect of the unity of command? The positive effect of the unity of command is it provide the enterprise a discipline, a stable and orderly existence. It create harmonious relationship between superior and subordinate, and responsibility can be easily fixed. Whereas the adverse effect of violation, मतलब अगर हम जब ये principle नहीं follow करेंगे तो कौन कौन से effects हमें देखने को मिल सकते हैं. Number one, lack of discipline in the organization, authorities undermined, confusion in mind of employees, ego crashlish among the different superior, loyalty of employees will be divided. So these are the important point related to the unity of command. Now the next principle will be a unity of direction. So what is unity of direction? Fuel advocates one head, one plan, which means that there should be one plan for a group of achieving having similar objective. All related activities should be put under one group. There should be one plan of action for them.
and should be under the control of fund manager. Moreover, the efforts of all the members of the organization must be directed towards a common goal. This will lead to better coordination and help in effective administration of the enterprise. If this principle is not followed, there will be unnecessary duplication of efforts and wastage of resources. Unity of direction mein clearly kaha gaya hai, few ne clearly bataya hai ki har organization mein one head one plan ka concept hona chahiye. Yani ek group jo hona chahiye wo kisi ek plan ya kisi ek objective ke liye hi kaam karta rehna chahiye. अगर किसी एक ग्रुप को हम मल्टीपल ऑब्जेक्टिव दे देंगे तो इससे सबसे बड़ी प्रॉब्लम आएगी कि वो किसी भी काम को प्रॉपरली टाइम पे कंप्लीट नहीं कर पाएंगे. एंड नंबर टू, जो ग्रुप्स डिवाइड हों ऑर्गेनाइजेशन में, उनको डिफरेंट डिफरेंट जो ऑब्जेक्टिव्स मिले हैं उनमें डुप्लीकेशन नहीं होनी चाहिए. कि ऐसा नहीं कि कुछ कई सारे ग्रुप एक ही ऑब्जेक्टिव पे वर्क कर रहे हैं. सारे ग्रुप्स को अलग अलग प्लान, अलग अलग ऑब्जेक्टिव मिलना चाहिए और वो सारे ग्रुप्स के जो इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव है वो मिलकर ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव के लिए क्या होने चाहिए, के लिए कैपेबल होने चाहिए. सो व्हाट आर द पॉजिटिव इफेक्ट ऑफ दिस प्रिंसिपल? यूनिटी ऑफ एक्शन टूवर्ड्स वन डायरेक्शन ओनली, सिर्फ एक डायरेक्शन की तरफ होना चाहिए. होता है अगर हम यूनिटी ऑफ कमांड फॉलो, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन फॉलो करते हैं तो लोगों का डायरेक्शन क्लियर होता है. अचीवमेंट ऑफ ऑब्जेक्टिव ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, ईजिली हम ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को अचीव कर सकते हैं, स्पेशलाइजेशन को प्रमोट कर सकते हैं. बट वेन वी कुड नॉट फॉलो द यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, इन दिस सिचुएशन वी फेस्ड एडवर्स इफेक्ट ऑफ दिस, दैट इज एन वेस्टेज ऑफ एफर्ट्स एंड रिसोर्सेज, lack of coordination, difficulty in achieving organizational objectives. Without unity of direction, unity of action cannot be achieved. ये भी बात रही, unity of direction के बिना हम unity of action भी achieve नहीं कर सकते. So this is a unity of direction. So let's we discuss what is the difference between the unity of command and unity of डायरेक्शन. सो यूनिटी ऑफ डिमांड कमांड एंड यूनिटी ऑफ डायरेक्शन में क्या डिफरेंस है? सो ऑन द बेसिस ऑफ द मीनिंग, यूनिटी ऑफ कमांड मीन्स सबॉर्डिनेट शुड रिसीव ऑर्डर एंड इंस्ट्रक्शन फ्रॉम वन बॉस, वेर इज अ यूनिटी ऑफ डायरेक्शन सेज डेट वन हेड वन प्लान. एंड ऑन द बेसिस ऑफ द रिलेशन यू कैन सी दैट ऑन द बेसिस ऑफ द रिलेशन यूनिटी ऑफ कमांड इज रिलेटेड टू द फंक्शनिंग ऑफ द पर्सनल, where is a unity of direction is related to the functioning of the department. Command jo hai, unity of command jo hai, wo kisi personal, kisi ek individuals ke function ki baat kar raha hai, but unity of direction ek group, ek department ki baat kar raha hai. Unity of command is necessary for fixing responsibility of each subordinate. Har subordinate ki kya responsibility hogi, isme clarity lane ke liye you have to follow the unity of command. वेर इज़ अ यूनिटी ऑफ डायरेक्शन इसलिए ज़रूरी है बिकॉज इट इज़ नेसेसरी फॉर द साउंड, और एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट करना जो कि साउंड हो, जिसमें कोई भी नॉइस, कन्फ्यूजन, डिस्क्रिमिनेशन ना. एंड इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द रिजल्ट्स, सो यूनिटी ऑफ कमांड को अगर हम फॉलो करते हैं तो इट लीड्स टू बेटर सुपीरियर एंड सबॉर्डिनेट रिलेशनशिप. यूनिटी ऑफ कमांड से सुपीरियर सबॉर्डिनेट के बीच का जो रिलेशनशिप है वो बिल्डअप होता है. और यूनिटी ऑफ डायरेक्शन से क्या होता है, जो कंसर्न है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, वो स्मूथली रन करता है. सो यू कैन सी दैट देयर इज अ नो डाउट दे आर बोथ आर डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर, ये दोनों एक दूसरे से काफ़ी डिफरेंट, दैट इज यूनिटी ऑफ कमांड एंड यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, बट दे आर इंटरडिपेंडेंट, दो एक दूसरे से डिपेंडेंट हैं. यूनिटी ऑफ डायरेक्शन इज अ परक्यूजिट्स फॉर यूनिटी ऑफ कमांड. यूनिटी ऑफ डायरेक्शन बहुत ज़रूरी है, प्री रिक्वेस्टेस्ट, नॉट ए परक्यूजिट्स, प्री रिक्वेस्टेड्स है. यानी पहले हमें यूनिटी ऑफ डायरेक्शन को फॉलो करना चाहिए, फिर यूनिटी ऑफ कमांड को फॉलो करना चाहिए. क्योंकि अगर हम एक ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट किए जिसमें एक ऐसे ग्रुप्स हों जिसमें यूनिटी, हर ग्रुप को अलग अलग ग्रुप गोल मिला हो, और उसमें जो ग्रुप में जो पर्सन काम कर रहा है उसे एक ही
सुपीरियर क्या होना चाहिए, ऑर्डर देते रहना चाहिए. ओके, सो दिस विल बी अ यूनिटी ऑफ डायरेक्शन एंड द यूनिटी ऑफ कमांड एंड द डिफरेंट फ्रॉम एंड वी सी दैट हाउ इट विल बी डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर. सो इन टुडेज वीडियो यू कैन सी दैट वी डिस्कस द फर्स्ट फाइव प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट, दैट इज एन प्रिंसिपल ऑफ डिविजन ऑफ वर्क, अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, यूनिटी ऑफ कमांड एंड प्रिंसिपल ऑफ डिसिप्लिन. सो नेक्स्ट वीडियो में और सारे प्रिंसिपल पर डिस्कशन होगा. आज के लिए इतना ही. थैंक यू. टेक केयर.